जी वीवर्स माशाल्लाह, ये आप इतने खूबसूरत, इतने टॉप क्वालिटी और अच्छे साइज के जो बर्ड देख रहे हैं, ये सारे के सारे डिल्यूट मेल्स है। इसमें ग्रीन ऑपलेट डिल्यूट B1 B2 है, ब्लू ऑपलेट डिल्यूट है, पार्ब्लू ऑपलेट डिल्यूट है, ग्रीन डिल्यूट B1 B2 है, ब्लू डिल्यूट है, पार्ब्लू डिल्यूट है, ग्रीन डिल्यूट सबलिट B1 B2 सबलिट ऑफलाइन के मेल है। इसी तरह ये जितने भी आप कलरफुल देखिए, ये सारे मेल है। और इससे नीचे वाली फ्लाइट में ये जितने भी डिल्यूट आप देख रहे हैं, ये सारी की सारी फीमेल्स है। इसमें आपको हर कलर में हर तरह की फीमेल मिलेगी डिल्यूट में। माशाल्लाह डीएनए पीसीज है, साइज देख सकते हैं, क्वालिटी देख सकते हैं, माशाल्लाह टॉप बर्ड है। अंडा भी मिल रहा है, दालें भी मिल रही हैं, दाना भी मिल रहा है, बाजरा भी मिल रहा है। ये वाला इरादा है बेसवार नहीं वो कोई नहीं वो कहना कौन सा? Oye, ¿qué टेंशन में क्यों पाया है? भाई तू कैसे कोई